आप सभी का स्वागत है। मैं हमर्षा अभी बागडोगरा के बिहार मोड़ में जीता हूँ, जहाँ की आप देख सकते हैं बागडोगरा के बिहार मोड़ में अभी पेट्रोल पंप पे जो युवा तृणमूल छात्र हैं वो यहाँ पर अभी धरना प्रदर्शन कर रहे हैं। पेट्रोल की बढ़ती कीमतों को लेकर वो ये धरना प्रदर्शन करता है। ये जानते हैं क्या कहना है उनका और किस तरीके से वो पेट्रोल की बढ़ती कीमतों को लेकर वो चिंतित है और अपना विरोध जता रहे हैं। सर क्या नाम है आपका? जी क्या है परिचय अपना? स्टेट तृणमूल छात्रों से एग्जीक्यूटिव मेंबर। आप लोग यहाँ पर बागडोगरा बिहार मोड़ में आप लोग सारे अपने युवा छात्रों के साथ एकजुट होकर यहाँ पर विरोध प्रदर्शन करते हैं, क्या विषय को लेकर विरोध प्रदर्शन करते हैं और क्यों कर रहे हैं? देखिए, हम लोग का पहला जो दावी है आज सारा देश के साथ साथ बंगाल में भी, जैसे पेट्रोल और डीजल लगातार दाम जैसे बढ़ते जा रहा है, इसी को लेके हम लोग का आज पूरा स्टेट में तृणमूल छात्र परिषद का एक आंदोलन है। इसमें आंदोलन में सभी छात्र युवा आज विभिन्न पेट्रोल पंप में ये आज के हम लोग का कर्मसूची है। इसमें सभी आ रहा है, इसको लेके मोदी सरकार के विरोध में हम लोग का आज प्रतिबद्ध कर रहे हैं। क्यों लग रहा है कि ये पेट्रोल वृद्धि में केंद्र सरकार का हाथ है? आज एखने शुद्ध एखने नय सारा भारतवर्ष पेट्रोल डीजल मूल्य बृद्धि, एक क्षेत्र मोदी सरकार एकमात्र दायी। तार कोनो अर्थनीति कोनो कंट्रोल नहीं। विभिन्न समय शुद्ध पेट्रोल डीजल नय রান্নার গ্যাস রান্নার তেল থেকে শুরু করে নিত্য প্রয়োজনীয় দ্রব্য সামগ্রী সব কিছুর দাম দিনের পর দিন বেড়ে চলেছে। কোনো ক্ষেত্রে তার নিজস্ব কোনো কন্ট্রোল নেই। দেশ চলাতে সম্পূর্ণভাবে ব্যর্থ। অর্থনীতিতে ভারতবর্ষ আজ তলানিতে ঠেকেছে, কোনো কিছুতে কন্ট্রোল নেই। পেট্রোল ডিজেল লাগাতার মূল্যবৃদ্ধি আজ 400 টাকা রান্নার গ্যাস 800 টাকায় পৌঁছেছে। সাধারণ মানুষ কোথায় যাবে? এর বিরুদ্ধেই আমাদের এই প্রতিবাদ, এর বিরুদ্ধে তৃণমূল ছাত্র পরিষদের এই প্রতিবাদ। তৃণমূল ছাত্র পরিষদের এই প্রতিবাদ আজ সারা রাজ্য জুড়ে পশ্চিমবঙ্গ তৃণমূল ছাত্র পরিষদ প্রত্যেকটি পেট্রোল পাম্পে, প্রত্যেকটি গ্যাস গোডাউনে এবং বিভিন্ন রাস্তায় নেমে আজ এই প্রতিবাদ করছে। আজ এবং কাল আমাদের এই সারাদিন এই প্রতিবাদ কর্মসূচি চলবে এবং সাধারণ মানুষ এতে প্রচণ্ড খুশি এবং তৃণমূল ছাত্র পরিষদ সাধারণ মানুষের পাশে থাকতে পেরে আমরাও খুব খুশি, কারণ সাধারণ মানুষের কথা একমাত্র তুলে ধরতে পারে মমতা বন্দ্যোপাধ্যায়ের দল। আর সেই জন্য আজকে আমাদের নতুন একটি প্রোগ্রাম লঞ্চ হয়েছে, দলের স্লোগান বাংলা তার নিজের মেয়েকে চাই। বাংলার নিজের মেয়ে, সে বাংলার মানুষের কথা ভাবে, সেই তারই অঙ্গ হিসাবে আজকের আমাদের এই প্রোগ্রাম। তো কী মনে হচ্ছে এরকম আন্দোলন এরকম বিরোধ প্রদর্শন করলে কি তেলের যে প্রাইস আছে সেটা কি নামবে না বাড়বে? নিশ্চয়ই আমাদের আন্দোলন বৃহত্তর হবে, নামাতে হবে, না হলে তো গরিব মানুষ কোথায় যাবে? আজকে রান্নার গ্যাস 700 টাকা, সবাই বাড়িতে উনুন গ্যাসের চুলা উপরে উঠিয়ে উনুন বের করে এনেছে, সাধারণ মানুষ কৃষি দিন এনে দিন খেটে খায়, তারা কোথায় যাবে? এর বিরুদ্ধে আমাদের আন্দোলন চলবে, যতক্ষণ অবধি না কমছে আমাদের আন্দোলন লাগাতার জারি থাকবে। তেলের দাম বাড়ছে, তারপরে অন্য রাজনীতি অনেক অ্যাক্টিভ হয়েছে, এটা নিয়ে প্রতিবাদ করছে, সেটা নিয়ে কি এটা তেলের যে দাম বাড়ছে সেটা উপর কি রাজনীতি হচ্ছে? রাজনীতি আমি প্রথমে বলছি, কেন্দ্রীয় সরকার সম্পূর্ণভাবে ব্যর্থ।
কন্ট্রোল করতে সম্পূর্ণভাবে ব্যর্থ। শুধু পেট্রোল ডিজেল নয়, সম্পূর্ণভাবে ব্যর্থ পেট্রোল ডিজেল এবং অর্থনীতি যেভাবে তলানিতে চলে যাচ্ছে সম্পূর্ণভাবে ব্যর্থ। কোনো কন্ট্রোল বলে কিছু নেই। ভারতবর্ষের অর্থনীতি জিডিপি দেখুন কি কোথায় পৌঁছে গিয়েছে, আজ একদম তলানিতে। তো সেখানে ভারতবর্ষের অর্থনীতির উন্নতি কীভাবে সম্ভব? একমাত্র এর জন্য দায়ী মোদী এবং ভারতবর্ষের অর্থমন্ত্রী। तो आप देख रहे हैं यहाँ पे जो तृणमूल छात्र संगठन है उनका कहना है कि इस तेल की जो बढ़ती कीमतों के पीछे केंद्र सरकार का हाथ है। हालांकि केंद्र सरकार पूरी कोशिश कर रही है कि तेल की जो दाम है उस पर गिरावट हो, लेकिन फिलहाल पूरे देश भर में अभी तेल की बढ़ती कीमत एक तरह से बड़ा रूप ले लिया है राजनीति में, एक तरह से आग फूंक दिया है तेल की बढ़ती कीमत और जो रसोई गैस है उसकी बढ़ती कीमत। इस तरह की कई चीज़ों की बात को लेकर आप देख सकते हैं कि अभी बागडोगरा के बिहार मोड़ में जो छात्र है, बागडोगरा KGTM कॉलेज और तृणमूल के जो छात्र हैं वो यहाँ पर अपना विरोध प्रदर्शन करते हैं और इस विरोध प्रदर्शन के तहत वो पूरी तरह से विरोध कर रहे हैं बढ़ती तेल की कीमतों और रसोई गैस की बढ़ती गैस कीमतों को लेकर। तो आप देख रहे हैं खबर आजकल में, हमारे साथ सभी जुड़ा था। आप सभी का खबर आजकल से बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू। क्या आप घर बैठे ही अपने आवश्यक चीजों को पाना चाहते हैं? चिंता ना करें, क्योंकि ऑल इन 24 आपको दे रहा है कम रेट पे पॉलिसी प्रोडक्ट्स, घर बैठे पाए ग्रोसरीज, कॉस्मेटिक्स और एसेंशियल्स। आकर्षित ऑफर्स के लिए अभी आप डाउनलोड करें और जल्दी ऑर्डर करें।